मेरे जीवन में जब भी तकलीफें आती है, मैं सिर्फ शांति से अपने आप से एक सवाल पूछती हूँ कि अभी तक के जीवन में ऐसा कभी भी हुआ है कि मेरे जीवन में तकलीफ आई हो और ईश्वर ने ठीक ना करी हो? मुझे उत्तर मिलता है नहीं, ऐसा तो कभी नहीं हुआ, हमेशा ठीक हुआ है, अब भी हो जाएगा। फिर इतना पागल होके क्या फायदा? जिसने आज तक ध्यान रखा है वो बीच में क्यों छोड़ेगा? और ये बीच में छोड़ने वालों में से नहीं है।